अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल कंसर्न मेडिकल हेल्थ। कंसर्न मेडिकल हेल्थ में हम आप लोगों को खुशामदीद कहते हैं। व्यूअर, आज एक नई वीडियो के साथ हाजिर हूं जो टेक्सिलेक्स पर बनाने जा रहा हूं। व्यूअर, टेक्सिलेक्स बहुत ही अच्छी सिरप है छोटे बच्चों के लिए और बड़ों के लिए, लेकिन ज़्यादातर इसका यूज़ छोटे बच्चों में हो रहे हैं। ये स्नॉपी कंपनी तैयार करती है व्यूअर्स, और इसकी मार्केट में कीमत है 51 रुपीज़ की मार्केट में कीमत है। व्यूअर, इसको जो यूज़ हो रहे हैं वो ड्राई कप के लिए इसका यूज़ हो रहा है, खुश खांसी के लिए इसका यूज़ हो रहे हैं और बहुत ही अच्छा रिजल्ट देता है, क्योंकि इनमें ही चीज़ें शामिल हैं, प्रोमेथाजिन, हाइड्रोक्लोराइड, फोलिकोडीन और अल्कोहल इसमें शामिल है। तो ये चीज़ें इनमें शामिल है। ये एक्सपेक्ट्रॉनिक ऑस्थमेटिक कप के लिए यूज़ नहीं हो रहा है, ये सिर्फ ड्राई कप के लिए, खुश खांसी के लिए इसका यूज़ हो रहे हैं। और चिल्ड्रन में सिर्फ इसका यूज़ हो रहे हैं, बड़े भी इसको यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर इसको छोटों में यूज़ हो रहा है। चिल्ड्रन 2 से 5 साल तक के लिए 5 ml टीस्पून इसको देना चाहिए, 3 मरतबा देना चाहिए। और 5 से लेकर 10 साल तक के लिए 5 ml 2 चाय का चम्मच जो है वो दिन में 3 मरतबा देना चाहिए। व्यूअर जी, ड्राई कप के लिए इसका यूज़ हो रहे हैं, बहुत ही अच्छा रिजल्ट है इसके। और इनमें जो है बच्चों की खांसी की रफ़ा करके इनके रातों को पुरसकून बना देती है। और इनमें मुकम्मल जो है इसके यहाँ पर उसने अपना इंडिकेशन लिखा हुआ है कि किन चीज़ों के लिए इसका यूज़ हो रहा है और कैसे कैसे काम करते हैं मुकम्मल। आप लोग इसको ले, ये तो ज़्यादातर हर घर में पड़ा हुआ है टेक्सिलेक्स के नाम से। ये स्नॉपी कंपनी तैयार करती है मल्टीनेशनल के नाम से, और इसकी मार्केट में कीमत है 51, और ये मल्टीनेशनल कंपनी स्नॉपी कंपनी तैयार करती है। ये बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। अगर आप लोगों के घर में छोटे बच्चे हों तो इनमें इसका यूज़ करें। ये बड़े भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादातर ये छोटे बच्चों में इसका इस्तेमाल की जाती हैं। बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। आप लोग टेक्सिलेक्स लें और इसको इस्तेमाल करें, लेकिन व्यूअर्स इसको सिर्फ ड्राई कप के लिए इसका यूज होता है। बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। आप लोग इसको लें और इसको इस्तेमाल करें। ये 120 ml में ये दस्तियाब हैं, और व्यूअर बहुत ही अच्छा रिजल्ट है। आप लोग इसको लें और इसको इस्तेमाल करें। व्यूअर्स, हमारे चैनल आप लोग मेडिकल मेडिसिन जो इलेक्ट्रॉनिक वीडियो पर वीडियो बना देगा। आप लोग को वीडियो पसंद आए तो हमारे वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।